औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज की रात का तीसरा मुकाबला। इस वक्त पहला बॉल मद्दी मस्तोई और यहाँ पर पहली बॉल पर डॉट बॉल यहाँ पर कंसीडर होगी, नहीं जी। ओवर थ्रो का स्कोर मिल चुका है इस वक्त। अब सामने आ चुके हैं इस वक्त उमैर भोला सही, और इस वक्त उमैर भोला सही आपको बताता चलो AB 11 की नुमाइंदगी कर रहे हैं। दूसरे एंड पे जाम सुहेल उनके साथ, बॉलिंग साइड पे मदनी है जी। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो दोनों टीमों के लिए डू एंड डाई मैच है, खासतौर पर अहमद असद 11 के लिए। ऑप्शन से बहुत बाहर बॉल किया है। चल भाई चलो, छक्का कैसे हो गया? सुहेल भाई मान लगे वो तो छक्का जीते ना पता भी है पर जीता नहीं छक्का दे न्याज को पकड़ दो, बाहर छोड़ दे। एक मिनट मैं तेज क्या छोड़ के चल बाहर क्या तक है छोड़ के इधर अपन जिम्मेवारी चाहिए दू क्या छोड़ दे। ये पहचान त्रीजा मैच है, ये भी डू एंड डाई मैच है दो ही टीमें वास्ते। असा सी पैक ते पड़ी सर मदनी मुस्तई सामने अंग्रेजी जाम सुहेल फुल टॉस बॉल आउट द चांस, नतीजा 6 रन। डू मैच ही लंबे थी गए मुकन दे ना दे हन पहले डू मैच वो कल वाला टाइम थी बस आज भी संयुक्त को नुक्ते वाली गाड़ी डू मैच ये बे मैच बाद गए तो ओ टीम बैठी है गई बुलाओ ना नहीं को मेरे को लग रहा है नहीं जाना ही था। अगर ये जीत रहे तो किस्सा मुक्की है। हां वाल किस्सा है AB 11 जीते तो वाल किस्सा मुक्की है। वाल AB ते ओ टॉप ते आवे सन ड्यूटी में है तो भी हमें सीसी भी कहना और पता कमाल दस्ता आज भोला कक्षा में टूर्नामेंट वाली इनिंग्स से नहीं खेलता। हां तो आदे जरा तो सही याद तू 10 रन होते कोई 22 स्कोर सोहेल भाई या वो इन द प्लेयर पे एक चला गया जहांगीर ठीक है यार मेहनत करो ठीक है बैठन तू संवाद जंगी बैठन जंगी तारे प्लेयर बैठन बाबा लगता तारा इरादा क्या नहीं खेलने दा जी बिल्कुल से ऐसा दूसरा मैच हार गया से चांस मिल गया तू तो ना मारो तो केड़ा किनी गाल करने में मुन्ने को फील्डिंग ना करवाओ। मोहम्मद हमजा का कार्ड। वालेकुम सलाम भाईजान, वालेकुम सलाम। हमें साथ का सी टाइम क्या मुश्किल है ना उड़वान दे पे सुन शायद महबूब बोलो सामने करके जाम सुहेल आउट का चांस मुश्किल से उल्टा कैच है ओडे भाई यार। हाशिम भाई कोई गल नहीं
जिवें दी फील्डिंग करने ना पहले डू ओवर च लगदा इन्हां दा कोई मूड क्या नहीं आज मैच अल्लाह दी मर्जी टी जान बिल्कुल सही अल्लाह दी मर्जी है सही कोई मसला ही नहीं क्रिकेट है हम क्या कर सकते से हमजा भाई हमजा सलीम हमजा काका काकड़ सही तो रात दी जाग आंदी है ये क्या कुछ मेरे चाहिए क्या टीम लोग अब दिखते नहीं मैं पुत्र दिखते नहीं मेरी मर्जी से देना था वाल मैं पूप लें चुना साढ़े पास तो टीम काट के देने इवें दी बॉल बोले को देख छुड़ेंगे बोला इना तो इरादा क्या नहीं जीतन का यार देख छोड़ी क्या इरादा जीती है नींद रोटवाए नहीं गया ना तो क्या नहीं मूड क्या नहीं छोड़ दो मेरी केड़ी वीडियो रिमूव कर दे फेसबुक ओहो मुजम्मिल चार मुजम्मिल ए शॉट है जी सीधा बल्ला बाबा फेसबुक वीडियो उड़ा छोड़े ये आखिरी 5 बने चलो क्या मैं यार वो है हम लोग को कॉपीराइट भी आ गया उसी दिन इसके बाद पता नहीं क्यों चाली नोटिफिकेशन ऐसे ही वीडियो उड़ा छोड़े से रात को नींद नहीं आती हमजा को बिल्कुल हमजा भी कह रहे क्यों इश्क दे कूटे हुए नींद नहीं आती तो ओ वाल चांस अगोटी अहमद ओए होए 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 मेरे को तो लगता है टाइम काटते मर जाना चाहिए सारे गुराल मिलते ही अब तक पूल मैच है जी असी अली तक पूल मैच थी ने पिन सही ओए होए जाम सेल को 2 चांस थे उमर को भी 2 चांस मिल चुके हैं ना दा इरादा क्या नहीं भाई ना दा इरादा क्या नहीं यार क्या है केड़े फूके पड़ते मारे ने वही ने को कैच नहीं थी दे मेरे को लगता नहीं भी चांदन जो अगला मैच ना थी वे टाइम ना घर बन सारे ए सीधा बल्ला कितो हो गया किधर चाके बाहर हो गए जिलो वैसे ही सुहेल भाई वालेकुम सलाम अहमद फराज वेलकम सही सीधे बाबा सीधे छक्के ना छोड़े सी भाई और यार पहले 3 मैच को तो ही मैच कुछ समझ आंदी पी आवाम बोले नहीं पी है हां 53 रन तीसरा ओवर है चल गया मैच बिल्कुल सही चल गया सीधा बल्ला है भाई सीधा बल्ला उसका मैच 60 जी भाईजान उसके मैच हो रहे हैं भाईजान अंपायर बॉलर को समझाते हुए अब बोले करो यार कमेंट्री की थी करो कौन इतने सही 500 मामू दानिश 500 ही 500 का इनाम दिया दानिश मोबाइल सेंटर 500 1000 का इनाम सॉरी और नियाज खान की आवाज में नहीं धूड़ कोट वो वाल धूल कोट वाले पुलिस वाले थे उड़े क्यों आवाज में वो चल जब न्यूज़ करने का ताड़ा चाहिए हां वाले वाला उड़े चाव ना कौन चल गया यार अपनी वेंदी पे ख्याल वो कैमरा से कर कैमरा सही कर भाई कैमरा सही
1000 रुपए का इनाम इतने दानिश ओए होए होए वाह वे मदनी वाह छोरे भाई मैच वो जहांगीरा जरा खुशी मनेंदा के चिन्ह कुल हमारे साथ मौजूद हैं तहसील नहीं जिले का बड़ा कमेंटेटर नियाज खान जिनकी तबीयत कल खराब थी नहीं आ सके स्कोर अप टू डेट बताते हैं भाईजान 3 ओवर 67 स्कोर 3 ओवर 67 ड्राइवर 27 इरफान रोजा कल मैच 3 ओवर 67 जहांगीर ड्राइवर 27 सताट 67 जहांगीरा 6 ते 7 8 लाख ड्राइवर 27 जवाब देते से तैयाब अब्बासी भाई वालेकुम सलाम सही अब्बास खान जवाब देते से सही कल मैच रहा इरफान दा तू की भी आउट मैं बुपलो सामने करे उमर ओए होए होए कमाल दी बॉल दानिश मोबाइल सेंटर की तरफ से 1000 रुपए का इनाम मिल चुका है जाम सुहेल निहाया को मैं बुपलो आपको कोई नाम कर देंगे सार को नहीं मिल रहे ओए होए होए कमाल दा छक्का हां 500 बन के ना दानिश देवे वाली लान करे हां आवा कहना तो कहना 4 शॉट कर दो ओए होए मेरे को लगता 4 स्कोर ही थी सी फील्डर है इनका नाम वेल लाइन करवा लेना मैं 504 मुकाबले से बाहर हो गया ये बस वन या कि दानिश में जावाला जाम से लगे सेंचुरी में तो 5000 इनाम 500 आपा को दे 50 बोतल पीसूं ने मगवाओ नो बॉल अंपायर कॉल नो बॉल जॉन मैन ने इस सिक्स ऐसा सिक्स मारा था बिल्कुल सही मारा था पिछले कमेंट्स पिछले टूर्नामेंट में बिल्कुल मारा था आप अंपायर थे मुझे याद है अहमद फराज याद है ओए होए होए स्लो वन 4 ओवर पे मौजूद है छक्का के कमांडर ला बेटे वो आके ऐसा नियाज खान हां ओए छक्का केड़े पासे वैसे छक्का नहीं लगता है फरीद भाई तो छक्का लग सी मैं तो नहीं लगता देखो क्या थींदे और ये छक्का फरीद भाई की बात सही निकली जानी टूर्नामेंट बहुत कोई का सही कहा तो वाली पे फरीद भाई ने बहुत चीजें बताई भी हैं हुई भी हैं उमर दे 47 स्कोर थी गेन वाह वे भोले वाह उमेरी ऑन फायर उमेरी ओए 85 वो बाल ना चावल बने और ना चावल बने ओए बाल ना चावल बने वे हसन है से भी जो हाईएस्ट टोटल है बाल और खोद चबाए वालों को ना भेजी बाल चावल को क्यों भेजने के लिए ना बने वे फील्ड करी होन कौन है वो छोटा छोकरा के सांगू ना बने वे ना बने होन ठीक है नो बाल नो दे तो बाल भी को क्यों भेजे बाल एपीएस वाला है भाईजान छोटा चांद सामना करेंगे उमर एफजी करनी मैच चेंज हो गया यहाँ पर टूर्नामेंट ओवर कॉन्फिडेंस मार गई को जगह पहले डू निकले गड़े जवाब देते सही बिल्कुल हसन भाई ऐसा है कि नहीं पास होने खिलाने होने ठीक है हसन भाई ऐसा ही है ना
वो ओवर एक्साइटेड हो गया ना, उसे पता है बॉल हाथ में है, जान तमाम दोस्तों को वेलकम करते हैं। तारे कोणी थे ना देख भाई ये तकब्बर है ना तो तारे को ओपनर भी देने तो तकब्बर भी लाऊंगा। ये सारे हसन भाई मैच अब यहाँ पे चेंज हो जाएगा, ये देख लेने। जाम सोहेल के आउट होने से 170 तक जाना था, आप देखिएगा मैच चेंज कितना होता है। ओवल होने तक कसूर है सही। आज मेरे को लग रहा है खुद ही को ओपनर भेज छोड़े। आउट हो गया जाम सोहेल, रन आउट हो चुका है, डायरेक्ट थ्रो लगा है भाईजान। तैर सलीम सामने करे चांद, लास्ट टाइम भी ये आउट कर गए थे। अब देखते क्या होता है। फील्डर है सोहेल भाई, पिछले लास्ट टूर्नामेंट भी तैर सलीम को आउट किया था चांद ने। भाई अहमद फसी को सलाम दे दो। शान अली क्या बताऊं, अहमद फसी शान अली का सलाम हो गया। वालेकुम सलाम। शान कक्के बस केड़ी बिजनेस कर रहा था आजकल? मैं मुगल साहब। अच्छा ओके, आउट है, बिल्कुल आउट है यार। कभी आउट का चांस। ओए होए होए, उमर दी 50 अप। भाईजान आज अवार्ड देना चाहिए, फील्डिंग साइड को अवार्ड देना चाहिए। अवार्ड ये देना चाहिए कि क्या उमर का किसके 50 है। फसी तुम्हारा कसूर नहीं, तोड़ दे को फूके मरे ना इजी गेम में इसका साथ देखो भाई। अब तो शुरू में पहली बाल तो इजी कितने खड़े में कैच। उमर की 50 हो चुकी है। मैरी ने आज जो की है ना परफॉर्मेंस, ओहो हो, ओए होए लगन किक। छोड़ो मैच छोड़ो यार, उस बच्चे की विकेटें ऐसे जा रही हैं, जाया कर रहे हो। अहमद फसीम तू भी कैच होना था, बड़ी गल है। मैं हैरान अब पहली बॉल भाई राधा इरादा क्या नहीं, वास्ते नींबू वाला पानी भराओ। घर आते हैं 1 बजे घर आओ। बस 1 बजे पुजने दा पेंटा को ए जेड़ा हाल किते ने वो डू जन एक तो बज गए। वो 1 बजे तक मैच निकलना चाहिए नहीं छेमा मत ना पे। लव यू हो गया अहमद फसी, इंशाल्लाह विन होगा मोहम्मद इसाक। बहुत बहुत मोहब्बतों का शुक्रिया बिलाल स्टेन ने। मैं स्टिंग बहुत पानी पानी पी गया। स्कोर 91 तीनों छोटी बोतल जी हमारी 91 स्कोर। बुक तो ये किंग लग बेटे घर में मैं कहना कार्ड बना के कितनी 5 बार आ 5 बस हड्डी है ना ये तो चलती आज केड़ा भूपा नाल की दी वदन पूछो तो सही। क्या क्या ये भी कौन है ये रवि ना चलो ये तो ये भी बोला रहा मामा से इतनी क्या चोरी कर जान डाटा मैच है बस यार सारे कप्तान ये की गलत कितनी सोहेल भाई कितनी छोटी सोहेल भाई नहीं चलाना। सोहेल भाई अपने ओशरी दे ऐसे प्लेयर है ना जेरे दिल करे खिलवाड़ो। ओ यार अरशद अली भाई का कल मैच था, वो हार गए थे। तुम्हारा इरादा ही क्या नहीं परसों तो भाई यार नियाज खान आज जितने बंदे खड़े ने ना एक वीडियो डिलीट थी गया है भाई ओड वैसी बंदे ना करो उम्मीद में को है आज पूरी वो वीडियो एक पहले उड़ गया। अच्छा आज जितने बंदे खड़े ने वो कबड्डी ने मेटे थे फेसबुक वाले बंटी भाई त्राय दीदी और सभी तक हेलो चलो फिर बात से ओ सी ऑफिस बोलते थे आओ सही आओ सही एबी ओनर एबी 11 ओनर भी थे, कप्तान भी। ये सभी फाइनल मैच हैं बिल्कुल भाई, क्योंकि 3-3 मैच हैं तो इसलिए सभी मैच फाइनल हैं।
स्कोर नीचे चाहिए। ओ बोल्ड कर दिया अहमद फसी ने, बोल्ड कर दिया। ओए होए होए होए, मदनी कह रहे हैं कि वापसी जाओ जैसे आए थे। अहमद फसी बड़े अरसे बाद देखा है, अच्छा खेल रहा है भैया। हैट्रिक चांस, क्या पोजीशन है भाई जान अहमद रियाज भाई, निवे स्कोर थी के जहाँ से मैं कुछ ओवर स्कोर बता दे, 91 स्कोर थे, 91 बिल्कुल सही स्कोर हुआ खड़े रह गया मैं सुबह अब आए हैं फुरकान एफएम से। सोहेल उठती है मैं के स्कोर हो क्या ना बड़ सुंडे गिना ये जरा लग गया खड़ेगी बड़ा बढ़िया 50-60। हेलो काला पानी दे तू क्या करने में हैट्रिक चांस और छक्का, हाई कैच। हसन मन कॉन्फिडेंस नाल मन करो कॉन्फिडेंस ले तो इतो है बस से करा तो थी सी तो तो बैग ये रैंडम खाया इना कसम वैसे खड़ा है टीम मैच है। हां वो कौन थे कॉन्फिडेंस तो खड़े फसी जी बहुत मारा तो घीसी की बाबा जी मारे सही। ए बिलाल स्टेन को पता नहीं कितने का नाम आने था सुमा टाउन 12 पता नहीं 13 फसी जगह का नाम आने था बिलाल बल बैत रोना बेटा बिलाल को हां सेमी फाइनल मैच है तो बंटू डाढ़ा मैच बंटू लड़ाई पे की बंटू दुआ मार दे उनको बस। ओए होए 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 बंटू उनको दुआ मार दे उनको क्या ऐलान है लाल वो आता था पिया पैसे लगे 500 नियाज खान को 500 दे होने पे ऐसी कहना लेकिन मैं मिनता कर रहा वाल भी बनना ना इरादा क्या चेक करो ओवर सही है। ओए ओए आ गया छक्का सीधा था बहुत 104 स्कोर थे 104 6 ओवर 104 70 स्कोर दाल टीम आउट अगर कैशेस करके 6 ओवर 104 104 104 कौन बैटिंग तो ना डिवाई तेरा फरूक जान को मारता हूँ छोड़ दे चौकर के बारे में चांद सामना करे सी फुरकान बैड लक टी जान सी ओनर स्पॉन्सर तो है वैसे मेक तो कोई डोक्या नहीं असा तो हर ते मुतमईन थे वदू लाख सारा खत्म थे जरे असा फाइनल जीतने अन जीत के थे बस। हां जो खरीदे क्या नाम है जोगर मेरे हन का ना फट्टे में पैसे किस्तान हॉलिडेज में पैसे मिल गए सीधा कितना छोड़ने भाई। फैजान का मैच का क्या बना, फैजान जीत गए सी बंटी बॉय का काम ही क्या नहीं होता है उनकी तो पहुंच गया 4 जड़े बाद मैच पे दो टीम सी पैक ते पहुंच गए दो तरफ तो एक टॉप 6 पहुंच गए तो एक घर की तरफ रवाना थी बल्कि 3 सारे नाले तीसरी टीम शामिल है बॉलिंग साइड टॉप 6 से पहली टीम बंटी बॉयज पहुंच। हां बंटी बॉयज तो भी तवाब है दूध दूजी हां वो पहुंच गए होना तो ग्रुप दी क्या वो सारा ग्रुप है ऐसा सी पैक ते पहुंच गए से। हां हां वाह वाह टी जान जी हसन जी एक वंश से अच्छा तवाब अलेवन तो बंटी बॉयज पहुंच गए 4 टीम ना तो पूल अच्छे देखना पसी ये ना तो क्या पूल का क्या सिस्टम है तक भी डोक क्या नहीं थे साक भी डोक क्या नहीं पहली दफा थोड़ी हार रहे हैं बिल्कुल जाम से पिछले पेरे तो क्वार्टर फाइनल हार गए जान पूल क्लियर थी होना चाहिए कल नहीं थी ना क्योंकि मियां साहब वाली एक मैच यहाँ पे जो इरफान होने वाली एक मैच खेली गए ये तो नोट करो जाता वाल या टी जान तो ये बासी लेकिन बंदे तो 7 मैच लिया करो कमेटी देवे तो सही ये ओशरी पे थे ना बेबी कमाल दी बात
या भाई लकी बंदा भी है कौन है सारे को वड्डा की लकी है जान है ना ओ जान हाँ ओए होए होए फिर भी लेदर पाल टोटल ट्रायलिंग थे दो ही में जीती का नाम ही फिर पहले बात यूटीएल जीती करा से दो जीती करना वाला आखिरी फाइनल हरा दिया यू पहले दो दफा फाइनल एक दफा विन एक दफा लूज एक दफा पहली दफा बाहर पिछली नाइट अच्छी में थे आउट द चांस कमाल लकी आउट सुहेल भाई भी क्या छोड़ी तुमने वाह भाई वाह देख के शामिल थे क्या ना आज तू है रोक देता मैं क्या मेरा ना लिखन मदनी पोछा कोई रह तो नहीं गया तो जानम बस मैं भी लगा दे ये बाबा खुद झीने नहीं कोई कुछ चली हर कन भीए दिवस थे कदा चौका प्राइज है 120 थी के चौका प्राइज है 126 25 125 125 कितने ओवर थी 125 2000 कितने ओवर थी तो 40 ओवर परफॉर्मेंस क्या है मारी नहीं मारी 140 50 स्कोर भी दिया एवरेज कर लेना सीधा बल्ला भाई सीधा बल्ला बाला कितना छोड़ना सेमीफाइनल ए हम क्या ठीक है पास है फुरकान में मुजाहिद कितने 4 निशा फूमी निशा फूमी 4 छक्के खास क्यों देखा यूने से तो सही करा उन्हें तू इन्हें रिकॉर्ड कर रहा है तू भी बोला पे जी मैंने बॉल करवेना पे वो साइड सही है ही इन्हों में रिकॉर्ड रह नहीं मैंने छतरी वाला 7 रन 7 जहां से चांस ये है जीसन था हरन का एक चांस है भैया हरन का चांस भी है तेरा हरन का एक फायदा भी है चेंज करे तो इंशाल्लाह उन्होंने क्या नाम है कोई टाइम हजार आज वाला लोड भी खत्म गया हां वाली बे मैच इतनी है कमरीशा पूम तो सब ए बीट मुझे वेलकम करते हैं मोहम्मद आमिर को जो इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं शुक्रिया आमिर भाई आपने मैं 1000 रुपये का इनाम दिया सुफियान भाई सुफियान भाई स्कोर 150 थी 150 थी गया भाई 150 वो 150 थी गया भैया देखो शाक बोले छतरी तो नहीं लगदे हेलो छतरी तो नहीं लगदे 100 कमेंट्स करो यार 4 से 4 छक्के खादी करे यार हां ये मार देने बा ये मार देना नहीं कहने था आग में निशा भूमिया ये तो 4 बॉलों पर 4 छक्के लगा चुके हैं इस वक्त ताहिर सलीम फसी वंस अगेन इस बार नो बॉल सदाम ओए वाह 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 ना खेलना लगा छक्का छक्का पहले छक्का नो बॉल और छक्का ओए बस 31 स्कोर नो क्या नहीं 5 थी गेम 5 थी गए सही बैट्समैन सही ताहिर सलीम है भाई ताहिर सलीम 5 बॉलों 5 छक्के सही मोहम्मद ताहिर सलीम और एक छक्के दे 1000 एक छक्के 1000 अकाउंट नंबर लिखो सिंह वाल थैंक्स टी जान सुफियान भाई सुफियान दी 50 ठीक है 6 छक्के सॉरी ताहिर दी 50 लगता भी नहीं शॉट मार दे सिंह मैं एक पहले के पता ही 6 बाले 6 छक्के 182 ताहिर सलीम ने 6 पे 6 लगा दिए 161 14 से 57 सही मैं पहले छक्का वाला मारना डे चीज दी मेरे ना वही कहने यार ताहिर दा पल्ला तो ताहिर जाम ताहिर देना हां इधर स्पॉन्सर स्पॉन्स किया ताहिर ने हम शुक्रिया अदा करते हैं जाम ताहिर का जिन्होंने हमें जर्मन का बैट स्पॉट ये गिफ्ट दिया वरना भाई क्या है बंदा कोई स्पोर्ट्समैनशिप का मुजाहरा करेंगे मैच
हम शुक्र अदा करते हैं तैर खोसे का जिन्होंने हमें बल्ला डोनेट किया। स्कोर 162 पे ने यार एक तो बाला तो खिलो या फिर वाह यार एक दो बाला बंटू बाला फिलहाल वो बेचारा को बाहर कटवा देते हो। हसन भाई कैमरा दा मुंह मोड़ असा या वीडियो कटे सो ऐसा कटे सो ऐसा कटे सो वीडियो अच्छा ना दी हो तुम अगले साल इंशाल्लाह मैं अंपायर की वर्दी में आपको नजर आऊंगा। जो भी टूर्नामेंट हो अंपायरों के साथ मैं भी मौजूद हूँगा। अगले साल जो भी टूर्नामेंट होगा अंपायरिंग या फ्री स्कोरर या लाइव ब्रॉडकास्टिंग करूंगा। इधे कर यार फरीद भी छक्का हो जाए इधे कर जा रे ये बढ़ते वीडियो बढ़ते 162 दा विन है भाई भाई आप कटे सा कैमरा बंद कर यार जल्दी बनो यार क्या है वीवी स्वेल पे नहीं लगते वीवी तारे स्वेल पे तारे वीवी भी ना लगे वड्डी गल है ए चाहे ये भला सही है सोहेल भाई यो जरा सही करो चिता बने चाहे कदम पीछे भी आया अरे कदम पीछे चला गया के फ्रंट पे गेड़ वाल कितना मारेगा वीडियो आ गई साले मेरे अच्छा हम पर्चा बिलाल पर्चा क्या नहीं बस तो जीत तो पहुंच बेसो टॉप 6 फोन के जो ग्रुप 6 टीम होते पुले ना अगर तो जीत दो सेमीफाइनल कहना वाल रहता है दो पूल हो सन और उन्हें एक एक बार बार दो होते वैसे अच्छा सुपर 6 से ओ तो भोपा सड़ भी बैठे आवे अखे मिर्चा पाती खड़े आवे क्या ही असल है ना नाइट है ना ते ढेर दिन बाद खेदे फिर ओ बाल नाल जड़े हमदे ना इतना दे नालो छोट वेंदी वन्यो से नहीं वन्यो सो तू भी हमदा मैं इतना अल्लाह दा बंदा मान्यो अपने क्या है तू तो पहली बार में गया तेरी हैट्रिक बजदी पई है यार कमेंट्री तक कर थोड़ी जी 162 में इन्होंने काल दा आगे फरीद भी कुछ नहीं आता तो गेम कर थोड़ी बदतमीजी नहीं कर बस बामन कहना दे बामन कहना दे आवाज वैसी तलब है 162 दा विन ए बी 11 टेस्ट 162 आखिरी छतरी लगे गिफ्ट की टेस्ट तैर खोसे का शुक्रिया अदा करता हूँ किसको किया था मुझे तैर भाई गिफ्ट की कारवा कमेंट्री फुरकान एफएम के सामने सेल भाई और द चांद ओए होए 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 उड्डे भी नहीं अंदर ओए होए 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 ना कर वो ही का हाल है टी जान उज़ैफा मैच पे आया है जी सुफियान भाई आया वदे मैच पे उज़ैफा आया वदे रियाज उन्हें क्या छुड़े तू किले क्यों पियावे मोहम्मद जी क्रिकेट है दो में से एक टीम को ऊपर जाना होता है एक को हारना होता है पर शुगल सही जान लगा आज के दिन का शुगली मैच तोती सही रहेगा दादा की दस तोती सही तो करे नहीं कमेंट्री कर वाला आउट की दुथी नहीं तू आउट सीजन वाला करे से और ना मजा का ना आंटी आप पता है बहुत बगा आउट तो बगैर देख कमेंट और तो बगैर कमेंट नहीं करना तू ना वहां कमेंटेटर है वो बेटे बल्ला ना चलता है
मोहम्मद हामिद भाई ये मैच ओशरी पे लेना पे ए ओशरी पे मैच कैमरा उसकी तरफ करो एक बार प्लीज। ओके सुफियान भाई करता हूं हुजैफा के पास करते हैं। ओए हुजैफा कौन है आया उधर अपन को बैट्समैन ही नहीं समझता की को अपन को नहीं सुहेल को ए हुजैफा तारिक सुहेल ओ बदे हुजैफा तारिक सुफियान भाई देख नो हुजैफा तारिक हुजैफा देखो तारिक आउट थी बनदा शो के रन आउट बस कर सही फरमाइश पूरे करो बस कर और बॉल आ गई बाल आ गए किथा आ गए से कैच तो वजो से कैच अगवाट सुहेल यार तेरी और में जा दूसरा करा यार यूनुस तेरे तो एहसान कर दे पे आखिरी मैच तक बारी दे ओपनर अंदर जो मैं क्या ओपनर मेहरबानी कर यार सुहेल आज भोले को ओवर ड्यू हुजैफा क्या मजाक बना गए यार सीधा कर ए ओवर ड्यू करवे कारवे ओवर कर दर्दे अरे सीधा करो भोला कौन है दे सीधा के रही में खेल सुफियान भाई भी हुक्म से सुफियान भाई अच्छा खुद ओवर डी में दे पैसे हमार भी देने पे से आज हमार भी देने पे हैं ये बॉल मेरी कोई बॉल है कारवे कमेंट्री होता उठती है डू देखो फिलहाल अगे तू यार हैट्रिक के बिया में मैं नहीं वेला भाई जानो ए हसन को भेज हसन को तू भाई फरूक तू टीम में कहना हमें ना फरूक जान तू ना आवा हसन आवे जान दूसरी दफा दे अच्छा छोटे छोकरे को भेजो यार महबूब भाई पिछली दफा हैट्रिक ते उठ गया यार मैं कर वो आज तो पहला हमारे यार क्या करवे ना फरूक जानो को बाल का महबूब भाई वो छोटे छोकरे को बाल दो यार कैसे तो चलो ओए क्या किया क्या थी रे खुद से तुम्हारे साथ यार को दे हुजैफा को दे भाई हुजैफा ओवर क्या ना करे थे क्यों आवे वो ना करे ना देख ओवर देने खड़े थे गिनवा दे तू नखरे करदा खड़ी हां खेल सकते हैं खेलना चाहिए जिਵੇਂ मर्जी खेलो सिंगर करे खबाई को मराए गेंद खबा मराए सुफियान भाई क्या थे मेहरबानी सही जान सही मेहरबानी ताड़ी मपतन सही इवे छतरी मारो सुहेल भाई सजे ओए होए कमाल दा मारे एक तो मारो ब्रांड ऑफ उशरी लेजेंड्स क्रिकेट शेर मोस्ता छक करो सही वाल सुहेल भाई 6 मारे तो 500 6 मारन तो 500 सुहेल गिनने दे मैं विद्र स्वामी ओ बॉल दिया पे तैर महबूब ना हैट्रिक के नाम है तैर मस्ती को तैर सलीम में एक खाया अब देखो क्या थी कैप्टन ताकू क्या नहीं पता दो दफा 0-0 ते उठते 2 दफा 0 ते 0 ते उठती है ओ तीन मैच पहली बॉल पर आउट हैट्रिक हो चुकी है हसन महबूब भाई मैंने आपको कहा था ना जाओ हैट्रिक है तेरी ओ माय गुडनेस ऐसे किसी टूर्नामेंट में किसी प्लेयर को भी नहीं आज तक मैंने अपनी लाइफ में कोई प्लेयर नहीं देखा 3 मैच पहली बॉल पर आउट दोस्त मोबाइल में रहते हैं क्या है सर अगुआ को नजर कहने आता करे दूसरा क्या है तो बैत बाओ वाला वो साइड ले बाओ इधर तले बैत है सर मियां जुबैर साहब का शुक्रिया चौधरी अजहर गिल भाई का शुक्रिया भूल गए तू सवाल करो ना पहली बात सवाल भाईजान पूरे लीग सिर्फ 3 बाला खेड़े हुए 0-0 आउट थी कि मैं महसूस थी था बाल 1000 हां शिबी ने क्या तैर होटल बंद नहीं लॉकडाउन नहीं अच्छा वेटिंग में एक नो बाले को मैच करा ओ बाला ओए बाला जोजे बैट यार कितना लास्ट बॉल है
सोहेल थोड़ा पिछू गाड़ा वीडियो चाह नहीं ठहर और तो इजी मैच नंबर है 10 नंबर में को पता नहीं होता यार फुरकान दुआ कर मेरी बार फुरकान अवर अवर बालर चांद पर्चे जो पावे ना थोड़ा चांद के दो चांद एक मैच थी मेरा डू मैच में थी वंजन आज दी रात ਤੁਹਾਡੇ ਫਿਲਟਰਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਹੁਜ਼ੈਫਾ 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 एक पर्चे चली मैंने आके मेरा भी मैच थी अगर गलती आ करे तो सब जीता तो सब ए भी हुजैफा हुजैफा पर्चे वो जितने माल ला के दो कौन क्या अगर मगर हों तो जीत गए मान सारे जान हुजैफा आ गए ओवर दे भाई तारे निशा भूमि वे मिन्नता करते सभी खड़े थे बैल में भाई ना दा चांस है बता भी एक हट यार वे छोड़ हसन बल्ला बल्ला ओ यार परले एक भी आए सोहेल तहर नहीं बनता मैन ऑफ द मैच 14 ते 56 मारे वे आउट वे छलेडिया बहवन वे छलेडिया बहवन भाईजान ये उशरी में हो रहा है सर उशरी में हो रहा है और मैच लगभग खत्म हो चुका है और बारी जो है वो बल्लेबाज कह रहे हैं चलो ले लें और वद्दे वद्दे आली सोहेल बंद ना करना यार लाइव बंद कर